इस गर्मी में हम ही एडजस्ट करते हैं, but I have something which adjusts according to my needs. डॉलेंस लाया न्यू यूरोपियन टेक्नोलॉजी से बने एसी जो चले सोलर एनर्जी पर अपने पावर शिफ्ट फीचर की बदौलत और करे अपने एनर्जी कंजम्पशन को एडजस्ट आपके मुताबिक। रिमोट पर दिए गए फीचर से 50 और 75% एम्पियर लॉक करें और सोलर के साथ साथ आपका एसी चले जनरेटर और यूपीएस पर भी, क्योंकि डॉलेंस रिलायबल है।